मौसम का बदलना साथ ही लाता है ढेर सारी बीमारियां, सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, बुखार, घरेलू इलाज और मेडिसिन्स। हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल शेयरिंग इज़ फन एट बचपन। आज इस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ सर्दी, खांसी, ज़ुकाम जो बच्चों में हो जाती है आमतौर पर जब मौसम चेंज होते हैं, और भी बहुत सारे कारण हैं जो मैं आगे इस वीडियो में डिस्कस करूँगी आपके साथ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। साथ ही अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, हेल्पफुल लगे तो शेयर कीजिएगा। तो इस वीडियो में मैं बेसिकली आपसे शेयर करने वाली हूँ कि हमें कब ये समझ जाना चाहिए कि हो सकता है ऐसे सिचुएशन में बच्चा बीमार पड़ सकता है, किन सिचुएशन में बच्चे को सर्दी, खांसी या ज़ुकाम हो सकती है। पहले हम उस बारे में डिस्कस करेंगे। दूसरी बात जो हम डिस्कस करेंगे कि अगर बच्चे को सर्दी, खांसी या ज़ुकाम हो गया है तो उसे हम कैसे सही कर सकते हैं, उस टाइम हमें क्या क्या करना चाहिए जिससे सर्दी, खांसी या ज़ुकाम अगर बच्चे को है तो वो ठीक हो सकता है। तीसरी चीज़ है कि हमें ऐसी क्या चीज़ करनी चाहिए जिससे अगर वैसा सिचुएशन है भी तो बच्चा बीमार ना पड़े। हम क्या क्या चीज़ ऐसे करें जिससे हम बच्चे को बीमार पड़ने से बचा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि किस सिचुएशन में बच्चे को सर्दी, खांसी या बुखार हो जाता है। अक्सर देखा गया है जब मौसम चेंज होता है, या जनरली देखा गया है कि गर्मी से सर्दी जब बढ़ती है, जैसे जैसे टेम्परेचर कम होता है, मतलब सर्दी जैसे जैसे बढ़ती है, पहले गर्मी होता है, फिर बरसात आता है, और फिर बरसात के बाद आता है ठंड। तो गर्मी में चांसेस कम होते हैं सर्दी, ज़ुकाम, खांसी के। जैसे जैसे बरसात आता है तो ये चांसेस बढ़ने लगते हैं। बरसात में इसका कारण हो सकता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन या फिर कोई वायरल इन्फेक्शन की वजह से बच्चे को सर्दी, खांसी या ज़ुकाम हो सकती है। वो कैसे होता है? सपोज़ बच्चा कहीं अगर ट्रैवल कर रहा है, आप बच्चे को कहीं लेकर जा रहे हैं, बच्चा अगर स्कूल जाता है, क्योंकि वायरल फीवर या फिर वायरल इन्फेक्शन जनरली कैसे होता है, किसी और से ट्रांसफ़र होता है। सपोज़ किसी बच्चे को या फिर किसी मेंबर को, घर पे किसी को अगर सर्दी है या खांसी है तो उस केस में हो सकता है कि बच्चे को वो ट्रांसफ़र हो जाए, क्योंकि छोटा बच्चा जो होता है उसकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है, वो उतना स्ट्रांग नहीं होता है, तो बीमारियां उन पर जल्दी अटैक करती है। इसलिए जो भी अगर आपके घर में कोई ऐसा मेंबर है जिनको सर्दी या खांसी है तो हो सकता है कि बच्चे में वो आ जाए। अगर वैसा नहीं है तो बाहर अगर वो जहाँ ट्रैवल कर रहा है या जहाँ भी आप उसको लेकर जा रहे हैं, या बच्चा अगर स्कूल वगैरह जाता है तो हो सकता है कि वो बच्चे के साथ जो रहता है या बच्चे जिसके साथ रह रहे हैं पूरे दिन, माइट भी उनमें से किसी को सर्दी या खांसी हो, उस कारण से बच्चे को भी सर्दी, खांसी हो सकती है। जो दूसरा कारण होता है वो होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन। बैक्टीरियल इन्फेक्शन मतलब कि जो बच्चा कंटामिनेट करता है, मतलब जो अंदर लेता है बच्चा, या तो पी रहा है या तो किसी तरह से वो खा रहा है, उसमें माइट भी कुछ बैक्टीरिया हो। बच्चा अगर कंज्यूम करता है, वो खाता है या पीता है, तो उसे बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से सर्दी या खांसी हो सकती है। सपोज़ वो बच्चा स्कूल जाता है अपने फ्रेंड्स के साथ, वो वाटर बॉटल शेयर कर रहा है, बॉटल धुले हुए काफ़ी टाइम हो गया है तो उसमें बैक्टीरिया आ सकती है, और उस इन्फेक्शन की वजह से बच्चे में वो ट्रांसफ़र हो सकता है, और उसकी वजह से बच्चे को सर्दी या खांसी हो सकती है, या बच्चा बीमार पड़ सकता है। तो पहला हो गया वायरल, दूसरा हो गया बैक्टीरियल, तीसरा है क्लाइमेटिक चेंज। अगर गर्मी से ठंड हो रहा है, या फिर गर्मी से बरसात, फिर बरसात से ठंड, ये मौसम जो ड्यूरेशन होता है, कुछ ड्यूरेशन, इनिशियल ड्यूरेशन जो होता है, जब मौसम चेंज होना शुरू होते हैं तो उस टाइम में अक्सर बच्चे बीमार पड़ते हैं। उसका कारण ये होता है कि बच्चे जो होते हैं टेम्परेचर से बहुत जल्दी इफ़ेक्ट करते हैं। मतलब ठंड से गर्म या गर्म से ठंड में अगर बच्चे को हम ले जाते हैं या बच्चा जाता है तो उससे बच्चे पर बहुत जल्दी इफ़ेक्ट आता है।
तो इस पर हमें ध्यान देना है कि जो टेम्परेचर है वो अक्सर हम बच्चे का ना मेंटेन करके रखें। अगर गर्मी है तो बहुत ज़्यादा उसे कवर करके या बहुत वैसे करके ना रखें। गर्मी है तो उसे नॉर्मल उसके बॉडी का टेम्परेचर और बाहर का टेम्परेचर जो है वो एक जैसा रखें। अगर सर्दी है तो बच्चे की जो टेम्परेचर है वो हाई होती है, ज़्यादा होती है, और बाहर जो है वो ठंड है, तो बच्चे को थोड़ा कवर करके रखें ताकि उसे ठंड ना लगे। तो उस केस में टेम्परेचर मेंटेन हो जाता है। इन जनरल जैसे ही ठंड शुरू होती है तो कुछ ऐसी छोटी छोटी बातें हैं जो आप ध्यान में रख सकते हैं जिससे आपके बच्चे को ठंड नहीं लगेगी। वो मैं एंड में आपसे डिस्कस करूँगी। अभी मैं ये बता रही हूँ कि किन कारण से ये होता है। तो ये बेसिकली 3 कारण होती है जिसके वजह से आपके बच्चे बीमार पड़ सकते हैं। इसके अलावा एक और कारण जो है वो होता है एलर्जी। अक्सर कहा जाता है, बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे कहते हैं कि मेरे बच्चे हर महीने बीमार पड़ जाते हैं, मेरे बच्चे 10 दिन में बीमार पड़ जाते हैं। तो ये ऐसा इसलिए होता है कि माइट बी आपके बच्चे को कुछ चीज़ों से एलर्जी होगी। उस केस में ऐसा हो सकता है कि बच्चे बार बार सर्दी खांसी उन्हें हो रहा है। एलर्जी की वजह से जो सर्दी होती है उसे मेडिकल टर्म्स में अगर कहें तो उसे अस्थमा कहते हैं, जिसके लिए हमें इन्हेलर देना पड़ता है बच्चों को। तो उस एक्सटेंट तक अगर आपको लग रहा है कि ऐसा बार बार हो रहा है तो मैं ये रिक्वेस्ट करूँगी कि आप डॉक्टर से कंसल्ट करें कि बार बार बच्चे को ऐसा क्यों हो रहा है। डॉक्टर आपके बच्चे का एलर्जिक टेस्ट करते हैं, उसमें पता चल जाता है कि बच्चे किसी चीज़ से एलर्जिक है या नहीं है। अगर एलर्जिक है तो आपको ध्यान रखनी है कि वो सारी चीज़ें अगर आप अवॉइड कर सकते हैं तो आप वो सारी चीज़ें बच्चे को अवॉइड करें ताकि बच्चे को सर्दी या खांसी एलर्जी की वजह से ना हो। ये तो सारी बात हो गई कि बच्चे को सर्दी या खांसी किन कारण से होती है। अगर बच्चे को सर्दी खांसी इन केस हो जाती है तो उसके बाद आपको क्या करना है। जब भी बच्चे को आपको लग रहा है इनिशियल स्टेज में अगर है कि आपको लग रहा है कि शायद उसे सर्दी हो गई है, वो 2 से 3 बार छींक रहा है या थोड़ा उसे खांसी आ रही है, वो खेल रहा है कूद रहा है फिर उसके बाद खांसी आ रही है उसे, तो आपको ये इनिशियल स्टेज के कुछ सिम्टम्स हैं जो आपको बताते हैं कि शायद बच्चे की जो तबीयत है ना वो धीरे धीरे बिगड़ रही है। तो आप इनिशियल स्टेज में जो घरेलू उपाय होते हैं, बहुत सारे घरेलू उपाय अवेलेबल हैं जो आप ट्राई कर सकते हैं बच्चों के साथ। अगर मैं अपनी बात करूं तो लहसुन जो होता है, लहसुन एक्चुअली बहुत वार्म होता है, उसमें बहुत गर्मी होती है लहसुन में। तो नॉर्मल सरसों का तेल जो होता है, सरसों का तेल में आप थोड़े से लहसुन की कलियां को डालकर उसे थोड़ा उबालें। उसके बाद क्या होता है ना कि वो जो तेल होता है वो एब्जॉर्ब कर लेता है, लहसुन जो होगा ना वो ब्लैक हो जाएगा, वो पूरा पक जाएगा अच्छे से। तो बेसिकली सरसों के तेल में आप लहसुन को पका दें और उस तेल को आप बच्चे के गर्दन के ऊपर, चेस्ट के ऊपर, पीठ में और बच्चे के हाथ और पैर के तलवे में लगा दें। उससे क्या होगा कि बच्चे को गर्माहट मिल जाएगी और बच्चा फिर धीरे धीरे करके नॉर्मल हो जाएगा। अगर कफ वगैरह बच्चे में फॉर्म होती है तो वो गर्माहट जो होती है वो उन्हें पिघलाने में मदद करती है। आप अक्सर देखेंगे, माइट भी आप पता नहीं नोटिस किए हैं या नहीं, अगर बच्चे को कफ होती है तो या तो वो नोज़ के थ्रू या माउथ के थ्रू या फिर वो जब पॉटी करता है उसके थ्रू वो निकल जाती है। इन केस अगर ये किसी वे में जो कफ है या बलगम है जो वो निकल नहीं रहा है तो उसकी वजह से बच्चे को तकलीफ होती है। बच्चे को सांस लेने में एक्चुअली प्रॉब्लम होता है, बच्चा सो नहीं पाता है प्रॉपर्ली, बच्चा फीड नहीं करता है, खाता नहीं है, चिड़चिड़ा होने लगता है उसे, मतलब क्योंकि जैसे ही आप उसे लिटाएंगे ना, जब सोता है ना बच्चा, तो उसे यहाँ पे अंदर सांस लेने में ना उसे प्रॉब्लम होती है। तो इसकी वजह से कफ को निकलना बहुत ज़रूरी होता है। अगर कफ बच्चे के अंदर रहता है तो वो उन्हें बहुत तकलीफ़ देता है और उसकी वजह से वो बहुत चिड़चिड़े होते हैं, ना प्रॉपरली वो सोते हैं, ना प्रॉपरली वो खाते हैं, ना खेलते हैं। मतलब हमेशा वो मम्मी पापा या फिर जो भी जिससे भी वो क्लोज है वो उनके पास ही केवल रहना चाहेंगे और वो स्ट्रेट करके रहना चाहेंगे, वो लेटना नहीं चाहेंगे। क्योंकि जब वो लेटेंगे ना उस केस में, अगर उन्हें कफ है और वो लेटते हैं तो उनके नाक और गले जो है ना पूरा बंद हो जाते हैं, जिनकी वजह से उन्हें सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगती है, इसलिए वो वैसे नहीं करना चाहते हैं।
तो अगर आपको लग रहा है कि वो सेकेंड लेवल पर सर्दी या खांसी जो भी है वो अगर बच्चे की जस्ट लहसुन का तेल आप लगाए हैं लेकिन फिर भी वो असर नहीं कर रहा है, तो वो सेकेंड लेवल पर शायद चला गया है, जिसकी वजह से बच्चा परेशान हो रहा है। अगर वो सेकेंड लेवल पर चला जाता है तो बच्चा मोस्टली खेलना भी पसंद नहीं करता है, क्योंकि उसे अंदर से ठीक नहीं लगता है। बच्चे को देखकर ही आपको पता चलेगा, बच्चे का चेहरा डल लगेगा, तो आप उससे देखकर पता चल जाएगा कि हाँ बच्चे की तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है। तो अगर सर्दी या खांसी होगी तो उसमें अगर आप क्या कर सकते हैं, अगर वो सेकेंड लेवल पर चला गया है तो कुछ ऐसे मेडिसिन्स हैं अवेलेबल जो आप दे सकते हैं। पैरासीटामोल जनरली रिकमेंड करते हैं डॉक्टर कि आप चाहें तो जब बच्चा सेकेंड लेवल पर मतलब सर्दी खांसी के सेकेंड लेवल पर चला गया है, मतलब वो प्रॉपरली सो नहीं पा रहा है, तो आप उसे पैरासीटामोल दे सकते हैं। और साथ ही साथ कफ की एक दवाई आती है, मैं आपको उसके बारे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डिटेल्स दे दूंगी, आप चाहें तो वो भी ट्राई कर सकते हैं। उससे क्या होता है, वो मेडिसिन एक्चुअली क्या करती है कि कफ को या तो वो नोज़ के थ्रू या तो फिर वो पॉटी के थ्रू निकल जाता है उस दवा को पीने से। अलग अलग एज के बच्चे के लिए वो अलग अलग अमाउंट दिया जाता है। जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं उन्हें जनरली हम चाहते हैं कि वो नॉर्मल तरीके से ठीक हो जाए, और जो न्यू बॉर्न्स होते हैं उनमें तो ये एक्चुअली अक्सर पाया जाता है कि वो जब सोते हैं तो उन्हें घरघराहट होती है, उन्हें सांस लेने में प्रॉब्लम होता है, क्योंकि लंग्स जो होता है वो उतना ओपन नहीं होता है उस टाइम, उस वजह से वो एक्चुअली घरघराहट की आवाज़ आती है। तो उन्हें तो नेज़ल स्प्रे करके एक ड्रॉप आता है, जो मेरे केस में अगर मैं अपनी बात करूं तो मुझे डॉक्टर इनिशियल स्टेज में जैसे मेरी बेटी हुई थी उस टाइम पे ही उन्होंने मुझे ये रेकमेंड किया था कि आपको 2 से 3 बार दिन में देना है बच्चे के नाक में, ड्रॉप डालनी है, 2-2 ड्रॉप दोनों नोज़ में दोनों नॉस्ट्रिल में डालनी है। तो मुझे नहीं पता आपको वो डॉक्टर ने रेकमेंड किया है या नहीं है। अगर छोटे बच्चे हैं, इवन मेरी बेटी ऑलमोस्ट 1.5 साल की हो गई है, बट अभी भी मैं नेज़ल स्प्रे उसके लिए यूज़ करती हूँ। हाँ, अब मैं 3 टाइम नहीं देती हूँ दिन में, जब मुझे लगता है कि उसे शायद सर्दी हो रही है या उसका नाक बंद हो रहा है तो मैं उसे नेज़ल स्प्रे दे देती हूँ। वो भी अच्छा होता है, काफ़ी हेल्पफुल है, उसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप अपने न्यू बॉर्न अगर हैं, आपके बच्चे बहुत छोटे हैं, तो उनके साथ आप नेज़ल स्प्रे दे सकते हैं उन्हें, उससे उन्हें काफ़ी आराम मिलेगा। अगर आपको लग रहा है कि आप दवाई दे रहे हैं फिर भी कम नहीं हो रहा है, मेरी बेटी का अगर मैं बात करूं तो उसे एक बार सर्दी खांसी हुई थी, तो उसे मैं ये कफ का जो मेडिसिन है, जो बलगम निकलने वाला जो मेडिसिन है, मैं उसे वही दी थी, और वो उसे काफ़ी असर किया था। जब वो स्टूल पास कर रही थी तो मैं मतलब उसमें क्लियर मुझे दिख रहा था कि उसका कफ सारा निकल रहा है धीरे धीरे, तो उसे काफ़ी आराम मिलता है। बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चे को सर्दी और खांसी हो जाने की वजह से बच्चे रात में बार बार उठ जाते हैं, क्योंकि वो जैसे सोते हैं उनका नाक और गला बंद होता है, फिर उनकी नींद खुल जाती है तो वो उठ जाते हैं। अगर वैसा आपके साथ हो रहा है तो बिलीव कीजिए, आप बेबी रब, विक्स का बेबी रब जो आता है वो आप यूज़ कीजिए। मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आपका बच्चा आराम से फिर सो जाएगा, क्योंकि मैं खुद ये यूज़ की हूँ। जब मेरी बेटी का मतलब गला बंद हो जा रहा था, नाक बंद हो जा रहे थे, तो मुझे तो पहले समझ नहीं आ रहा था एक्चुअली वो उठ रही थी। जब तक मैं उसे गोद में लेकर रह रही हूँ तब तक वो नॉर्मल सो रही है, लेकिन जैसे ही मैं उसे लिटा रही थी तो वो बार बार उठ जा रही थी। तो उस टाइम पे मैंने उसे बेबी रब का विक्स जो है वो उसके गले में लगाया था, और वो आराम से फिर उसके बाद सोई थी। वो एक्चुअली ये उठ गई थी, सो रही थी, पर ये सोकर उठ गई, तो इसलिए हम इसको लेकर आ गए। तो हाँ, विक्स वेपर जो होता है बेबी रब का, वो आप यूज़ कीजिए अगर आपके बच्चे प्रॉपर्ली सो नहीं पा रहे हैं तो। उससे बहुत आराम से बच्चे सोते हैं, उन्हें चिपचिपाहट लगती है और वो बहुत आराम से सो जाते हैं। तो आपको करना क्या है कि विक्स वेपर जो होता है वो बच्चे के गले में लगानी है, बच्चे के पीठ में लगानी है, चेस्ट पे लगानी है, और दोनों हाथ और पैर के पाम पे लगाना है। वो बच्चे को गर्माहट देगी और बच्चे आराम से सो जाएंगे। आप खुद ट्राई करके देखिए, मैंने ट्राई किया है इसलिए मैं आपको इतना एश्योरिटी से बोल रही हूँ। आप खुद ट्राई कीजिए, डेफिनेटली वो काम करता है। मेरे केस में तो वो बहुत काम किया था, मेरी बेटी को बहुत रिलैक्सेशन लगता था उसको लगाने के बाद। तो ये सारी चीज़ें हो गई कि बच्चे क्यों बीमार पड़ते हैं, और बच्चे जब बीमार पड़ते हैं तो उन्हें कितनी सारी परेशानियां आती हैं और उसे कैसे ठीक किया जा सकता है।
अब मैं बताती हूँ कि आप क्या कर सकते हैं जिससे ऐसी परेशानियाँ आए ही ना। तो पहली बात तो ये है कि जब भी आपको लगता है कि बच्चे या घर में किसी मेंबर को अगर सर्दी या खांसी है, तो आप कोशिश करें कि वो बच्चे के पास ना जाए, क्योंकि बच्चे की इम्यूनिटी कम होती है, उन्हें बहुत जल्दी इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं। इसलिए आप कोशिश करें कि जो भी मेंबर अगर बीमार है तो वो बच्चे से दूर रहें। अगर आपको लगता है कि बच्चे के स्कूल में ऐसी कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो आप बच्चे को ये सिखाएं कि वो वैसे लोगों से दूर रहे जिन्हें सर्दी या खांसी है, उससे तुम्हें दूर रहना है। और बच्चे को हाथ बार बार धोने हैं, फिर उसके बाद हैंकी यूज़ करना है प्रॉपरली। अगर उसे खांसी आ रही है या उसे सर्दी आ रही है तो उसे हैंकी यूज़ करनी है, ताकि वो स्प्रेड ना हो, वो किसी और को ना हो। तो ये हो गई अगर बैक्टीरियल या फिर वायरल है तो इन उस केस में। उसके बाद मौसम जब चेंज होता है, जैसे ही आपको लग रहा है कि मौसम चेंज हो रहा है, तो कुछ पार्ट्स हैं जिससे बेबी को जल्दी ठंड लगती है। जैसे कि बेबी का जो कान है वो खुला नहीं होना चाहिए। बेबी को कान से बहुत जल्दी सर्दी लगती है। कान हो गया, फिर जो बेबी स्टूल पास किया, फिर उसके बाद उसको वॉश किए और फिर उसके बाद उसे छोड़ दिए, वैसे भी नहीं करना है। बेबी के बम के थ्रू बहुत जल्दी उसे ठंड लग जाती है, बच्चे को ठंड लगती है। और तीसरी जो पार्ट होती है बेबी की, जो पैर के जो तलवे होते हैं, पैर का तलवा अगर खुला है और अगर आपके घर टाइल्स के हैं, तो बेसिकली टाइल्स वगैरह बहुत ठंडे होते हैं। जब मौसम चेंज होता है तो काफ़ी ठंड हो जाता है वो, तो उस समय में अगर आप बच्चे के पैर में कुछ नहीं पहनाए हैं, वो वैसे ही चल रहा है, या फिर आप फ्लोर पर कुछ नहीं बिछाए हैं और वो वैसे ही चल रहा है, तो उसमें चांसेस होते हैं कि बच्चे को ठंड लग जाती है। तो इसको आप इसके प्रिकॉशन के लिए आप क्या कर सकते हैं कि आपको जब लग रहा है कि वैसा मौसम हो रहा है, तो बच्चे की कान ढक ले, मतलब बच्चे को कैप पहनाए प्रॉपरली। बच्चे को ट्राई करें कि कवर वाला कपड़ा पहनाएं, मतलब स्वेटर्स वगैरह, या फिर जो फुल स्लीव्स की जो ड्रेसेस वगैरह आपके पास अवेलेबल हैं बच्चे की, वो ड्रेस आप पहनाएं। जब भी अगर ट्रैवल कर रहे हैं आप बच्चे को लेकर एक जगह से दूसरी जगह, तो उस केस में क्या होता है कि हवा लगता है, कान में हवा लगता है, उसकी वजह से बच्चा बीमार पड़ जाता है। जब भी आप ट्रैवल कर रहे हैं तो बच्चे को कैप पहनाएं, फुल स्लीव्स के कपड़े पहनाएं। और अगर आपका बच्चा स्टूल पास किया है, उसके बाद आप गर्म पानी से प्रेफर करें कि बच्चे को वॉश करें, मतलब बच्चे को क्लीन करना है तो आप हल्के गुनगुने पानी से बच्चे को वॉश करें। और बच्चे को वॉश करने के बाद उसे नॉर्मल कपड़े से पोंछ कर ड्राई होने दें, और ड्राई होने के इमीडिएट बाद उसे पैंट या डायपर जो भी आप प्रेफर करते हैं अपने बच्चे को, वो तुरंत पहना दें। उसे वैसे ही ना रहने दें, उससे क्या होता है, एयर लगता है और बच्चा ठंडा होता है, जो कि बच्चे के अंदर ठंड बढ़ा देती है। जो तीसरी चीज़ है वो है लेग। तो आप सब जानते ही होंगे कि बच्चे के पैर को कैसे कवर करना है। मैं इन जनरल प्रेफर करती हूँ इसे सॉक्स पहनाना। मैं अक्सर इसे जैसे ही मौसम चेंज होता है तो मैं इसे सॉक्स पहना कर रखती हूँ, क्योंकि मेरे घर पे भी टाइल्स है, तो टाइल्स में वो चलती वगैरह है, बैठ जाती है नीचे बच्चे बहुत बार, तो उसकी वजह से उसे ठंड लगती है। तो अभी मैंने क्या किया है कि जहाँ भी पॉसिबल हो सकता है वहाँ पे मैंने मैट बिछा दिया है आराम से, ताकि अगर वो बैठती भी है तो उसे उतनी ठंड ना लगे। तो ये छोटी छोटी चीज़ पर अगर हम ध्यान देंगे तो बच्चे को सर्दी और खांसी नहीं होगी, आपका बच्चा सेफ रहेगा, सुरक्षित रहेगा और आप भी हैप्पी रहेंगे। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो। अगर हेल्पफुल लगी है तो शेयर करें, अच्छी लगी है तो लाइक करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरे अगले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, बाय बाय।